दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ सैमसंग गैलेक्सी M32 मोबाइल में आप यहाँ पे मैसेज रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। मैसेज रिंगटोन साउंड या फिर टोन कुछ भी बोल सकते हैं आप। तो यहाँ पे चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे मैसेज बॉक्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये जो मैसेज बॉक्स है आप इस पर क्लिक कर लेंगे और 3 डॉट पे जाएंगे तो यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सेटिंग पे आप क्लिक कर लेंगे। जब आप यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे जाने के बाद आप देख सकते हैं सिम 1 के लिए अलग मिलता है टोन आपको और सिम 2 के लिए अलग सेटिंग मिल जाती है। तो मैं सिम 1 पे क्लिक कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगी तो इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको। तो यहाँ पे साउंड का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस टाइप से आप देख लेंगे कि कौन सा आपको चाहिए। तो यहाँ पे ऐसे सेट कर लेंगे। तो ये मैंने सेट कर लिया है, सक्सेसफुली हो चुका है। और इसके बाद यहाँ पे आपको बैक कर देना है। तो मैसेज के लिए मैंने साउंड यहाँ पे चेंज कर दिया है सक्सेसफुली। तो इस टाइप से आप यहाँ पे मैसेज साउंड चेंज कर सकते हैं। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।